हे गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। और आज डेट है 28 फेब और ये हमारा 4th व्लॉग। तो आज हम जाने वाले हैं जहांगीरपुरी टीवीएस के वर्कशॉप पे, क्योंकि हमारी गाड़ी में थोड़ी दिक्कत आ गई थी। मेरे पास एक एंटॉक है, एंटॉक एक्सपी। एंटॉक तो आज सारे ही अब तो फेमस हो चुके हैं एंटॉक भी। तो मेरी एंटॉक में ना दिक्कत हो रही थी कि साउंड में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी उसके। तो मैंने वही चेक करने दिया था कि क्या दिक्कत है, चेक कर लो। तो मैं देखे तो आ गया था सर्विस सेंटर में। तो अब 4 दिन होने वाले हैं, तो 4 दिन बाद उनका आज चौथा दिन है। तो फ़ोन करा उन्होंने कि आपकी गाड़ी ठीक हो चुकी है, आप आके ले जाओ। तो हम जाएंगे गाड़ी लेने जहांगीरपुरी। इंडस्ट्रियल एरिया में है ये वर्कशॉप। तो चलते हैं और देखते कैसी आवाज़ आई है अब। और पहले की आवाज़ मैं सुनाता हूँ जब ख़राब हुई थी। तो आगे साइलेंसर मेरा ठीक है। साइलेंसर जब मैं बंद करूँ ना तो आपको अच्छे से सुनाई देगा आवाज़, कैसी आवाज़ आ रही है। अब साइलेंसर देखो। तो चलते हैं, आप देखते हैं ठीक करवाने के बाद कैसी आवाज़ आ रही है। सो ये गाइस, मैंने सारे डॉक्यूमेंट ले लिए हैं और ये रहा हमारे डॉक्यूमेंट। तो चलते हैं, यहाँ से निकलते हैं। तो गाइस, हम यहाँ पहुँच चुके हैं, लेकिन यहाँ पे कोई गाड़ी वाड़ी है नहीं। तो हम स्कूटी से जा रहे हैं और तो आधे रास्ते जाएंगे स्कूटी से। तो वहाँ से लेंगे रिक्शा। 2 रिक्शा चेंज करनी पड़ेगी हमें जहांगीरपुरी के लिए। छोटा भाई आ रहा है हमारा। अमन कहाँ है? बोले तू जा। तुम आया, नहा तो लेता। क्यों? क्यों, क्या नहाएगा नहीं? तो भाई चल रहे हैं स्कूटी से। ये जा रहा भाई घर, इसने मुझे छोड़ दिया स्टैंड पे। तो भाइयों, मैंने यहाँ पे देखी ये बस और इस पर हुई है फायरिंग। देखो, आपको डॉट दिखा देंगे, ये आपको पता लग जाएगा गोलियों हैं। यहाँ पे किस बस पे गोलियाँ चली हैं, देखो बहुत सारी चली हैं भाई। एक दो नहीं, पूरी बस की ऐसी तैसी कर दी है। ये है जहांगीरपुरी का इंडस्ट्रियल एरिया। तो भाइयों, ये है कैस्ट्रोल का वर्कशॉप। यहाँ पे देखो बजाज का सर्विस सेंटर है। पीछे मैंने आपको कैस्ट्रोल का दिखाया था। तो ये स्टील आयरन की है। तो आपको शोर भी आ रहा हुआ आयरन का। बहुत सारी फैक्ट्रियाँ हैं। आवाज़ तो ख़त्म करी दी, अभी मैं आपको बाहर निकाल के आवाज़ सुनाऊंगा। तो गाइस, हमने स्कूटी ले ली है सर्विस सेंटर से, और लेकिन आवाज़ ठीक हो गई है। अब पहले जैसी आवाज़ नहीं आ रही, कट कट कर की। तो फिर मैं आपको ये आवाज़ सुनाता हूँ, अब कैसी आवाज़ आ रही है और पहले कैसी आ रही थी, आप कंपेयर करके देख लेना आप।
पहले से काफ़ी हद तक ठीक हो चुकी है। बाकी भैया ने बोला कि सर्विस करवाओगे तो वो आवाज़ और थोड़ी वैसी हो जाएगी, बढ़िया हो जाएगी जो पहले आ रही थी बेसिक। पहले चल रहे हैं पेट्रोल में, पेट्रोल डलवाऊँगा, फिर वॉशिंग करवाऊँगा। पेट्रोल पंप पे आ गया, पेट्रोल डलवा लिया, 310 का है। यहाँ पे रुक चुका हूँ कि भाई बिरयानी खाने के लिए भाई का वेज बिरयानी का। तो भाइयों मैंने खा लिया, अब मैं निकल रहा हूँ, शादी पे चलते हैं फिर। तो भाई गाड़ी लग चुकी है वॉशिंग के लिए। गाइस अब हम पहुंच चुके हैं अपने घर और आज का व्लॉग हम यहीं एंड करते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर कर देना और इसी तरीके की नई वीडियो के लिए मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन को ऑन कर ले। तो मिलते हैं आपको नए व्लॉग में, बाय।